सामिने के राम जमशेद बादशाह ईरान के कदीम तरीन बादशाहों में शुमार होता है उसके बाप का नाम देव था रगवीत समेत दीगर कदीम कुतुब में इस अज़ीम फनून का मालूम के मुताबिक आखिर में उसने खुदाई का दावा भी कर लिया था तब सरत अक़ायद के मुताबिक आसमानी ताकतों ने जहाक को उसके खिलाफ तैयार किया जिसने जमशेद को शिकस्त दी और उसे आरे से चीर कर हलाक कर दिया इसी जमशेद बादशाह के नाम पर एक प्याले का तस्करा है जिसे जाम जमशेद कहा जाता है इस प्याले को जमशेद बादशाह ने बनवाया था जिसके जरिए वो दुनिया के हालात जान लिया करता था मालूम के मुताबिक जाम जमशेद को गर्दिश देने से दुनिया के हालात उसमें नमोदार हो जाते इसी जाम को जाम जमशेद के अलावा जाम जहाँ नुमा जाम गीति नामा और जाम आरा भी कहते हैं अंग्रेजी में इसे अविस्ता कहा जाता है तारीख कहती है कि ये काफी बड़ा जाम था इसमें हिंसा और खतूत ऐसे कंधा किए गए थे कि जिससे आलम के खैर शर का हाल मालूम हो जाता जिस तरह इस से सितारों का हाल मालूम होता है जाम जम से भी दुनिया के हबादिसात का इलम हो जाता अहले फारिस के नज़दीक ये पेश गोई करने वाला एक इलामी नोयीत का प्याला था हकीम तोसी की तारीखी किताब शाहनामा में भी इस जाम का तस्करा है अहले फारिस का अकीदा है कि जाम जम जिस बादशाह के पास रहेगा जमशेद की तरह उसकी आलमगीर बादशाह रहेगी बाजी तारीखी किताबों के मुताबिक ईरान के मशहूर बादशाह के खुश ने भी इस प्याले का इस्तेमाल किया था और एक सफीर बेजन जब लापता हो गया और जिसके बारे में अफवाह फैली कि उसे कत्ल कर दिया गया है के खुसरो ने जाम जम का इस्तेमाल करते हुए उसका पता लगा लिया था जामे जम की हकीकत कुछ भी हो लेकिन मौजूदा दौर में भी जाम जम का तस्करा अक्सर किताबों में मिलता है खासकर उर्दू शायरी में जाम जमशेद का तस्करा कसरत ऐसी मिलता है